बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान विद लाइव में हम आपको वेलकम कहते हैं। वीडियो में बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल पाकिस्तान विद लाइव को सब्सक्राइब कर दीजिए, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, कल से एक बार फिर तैयारी पकड़ लो, गर्मी की शदीद लहर में मज़ीद इजाफा होने का इम्कान। कल से सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में धूप की शिद्दत इंतहाई तेज़ रहेगी। दर्जे हरारत में और मज़ीद इजाफा देखने को मिलेगी। साथ में गर्म हवाएं भी चल सकती हैं। मौजूदा गर्मी की लहर आइंदा 7 रोज़ तक जारी रहने की तवक्को है। कल के दौरान मज़ीद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसी दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, बखर, लिया, भावलपुर, भावलनगर, रहीमियार खान, मुल्तान, फैसलाबाद, पेशावर, कोहाट, मर्दान, डेरा इस्माइल खान, बन्नू, हंगू, हरीपुर, पारा चिनार, एबटाबाद, बालाकोट, जबकि कोयटिया, चमन, जोब, खुजताल, डेरा बुगटी, मकरान, लसबेला, दादू, जोही, वाही पांधी, सखर, लारकाना, शिकारपुर, जैकाबाद, जामशोरो और हैदराबाद के 1-2 मकामात पर तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। गिलगित बिल्तिस्तान और कश्मीर में भी चंद वादियों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मज़ीद अपडेट देते रहेंगे, बहुत शुक्रिया।